हमारा एक ही उद्देश्य, हर मुद्दा, हर खबर विशेष, ना छूटे कोई गली कोई कोना। अब हर खबर से है आपको रूबरू कराना। खबर आपकी, जागरूकता हमारी। देखते रहिए आर सोनी न्यूज, खबर आपकी। पूर्वी दिल्ली के महापौर श्याम सुंदर अग्रवाल ने आज पशु विभाग के 2 ट्रकों को हरी झंडी देकर रवाना किया। आवारा पशुओं को ढोने के उद्देश्य से खरीदे गए इन ट्रकों को खरीदने और सजाने में लगभग 40,000 रुपए की लागत आई। इस मौके पर उप महापौर किरण वैद, स्थायी समिति अध्यक्ष वीर सिंह पवार, नेता सदन सत्यपाल सिंह, स्थायी समिति के उपाध्यक्ष दीपक मल्होत्रा, सादरा उत्तरी क्षेत्र के अध्यक्ष परवेश शर्मा, अपर आयुक्त अलका शर्मा, पशु चिकित्सा विभाग के निदेशक मूलचंद सहित अन्य पार्षद भी मौजूद रहे। इस मौके पर महापौर ने जानकारी देते हुए बताया कि पूर्वी निगम संसाधनों को सुदृढ़ करने की दिशा में प्रयास है, जिसके तहत आवारा पशुओं को ढोने के लिए 2 नए ट्रक के बेड़े शामिल किए गए हैं। महापौर ने बताया कि निगम के पास सादरा उत्तरी तथा सादरा दक्षिणी में एक ट्रक पहले से ही थे, जिनमें अधिकतम 3 पशुओं को ढोने की क्षमता थी। वहीं पूर्वी निगम द्वारा खरीदे गए नए ट्रकों में 6 से 7 पशुओं को ढोने की क्षमता। जी सतपाल जी, किस फंड से इन गाड़ियों को लाया गया है? वंदना जी, पिछले काफ़ी समय से पूर्वी दिल्ली नगर निगम की डिमांड थी। आवारा पशुओं गलियों में घूमते रहते हैं, उनको ठीक प्रकार से हम पकड़ नहीं पाते हैं, चूँकि हमारे पास साधन उपलब्ध नहीं थे। तो अब ये 2 गाड़ियाँ आई हैं। पहली जो गाड़ी थी, पुरानी गाड़ियाँ थी, उनमें दो ही पशु आ पाते थे, 3 पशु आते थे, और जो नजफगढ़ ले जाने में बहुत समय वेस्ट होता था। तो एक दिन में मुश्किल से एक चक्कर लगता था, कभी कभी 2 चक्कर। अब ये बड़ी गाड़ियाँ हैं, इनमें एक गाड़ी में 6 पशु कम से कम हम पकड़ करके ले जा सकते हैं। 2 गाड़ियाँ दोनों जोनों में एक और जाएगी। पहले भी एक थी, तो 2-4 गाड़ियाँ अब हमारी हो गई हैं। जो कंप्लेंट हो जाए अपने EDMC के लोगों की, अपने निवास करने वाले बंधुओं की थी, उन पर हमको निजात मिलेगी और निश्चित रूप से हम ठीक प्रकार से पूर्वी दिल्ली नगर निगम अपने आवारा पशुओं को पकड़ करके उसके गंतव्य तक पहुंचाने का काम करेंगे। इसके लिए फंड कहां से लेकर आए हैं और मैन पावर भी चाहिए होगी, तो क्या मैन पावर भी अलग से आप लोग ला रहे हैं? हमारे पास ड्राइवर वगैरह पहले से ऑलरेडी थे, जो हमारे कुछ ट्रक बंद हुए हैं, और MCD के माध्यम से ही इसका सारा का सारा खर्चा हुआ है। लगभग ये 20 लाख में, जैसा भी मेयर साहब बता रहे थे, इन गाड़ियों पर खर्चा हुआ है। किस फंड से, किस मत के फंड से जो है? वेटनरी से, पशु विभाग से, उसी से लिया गया, और जो भी समस्या उनका हम पूरी तरह से निराकरण करेंगे।